नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं और आप जब इंस्टाग्राम में कोई भी स्टोरी लगाते हैं तो आपकी स्टोरी में जो है यहाँ पर आपको साउंड प्रॉब्लम आ गई है। जैसे यहाँ पर साउंड तो चल रहा है, देख सकते हैं। अगर आपकी स्टोरी में साउंड प्रॉब्लम आ गई है, आपने अगर स्टोरी लगा रखी है, पहले मुझे भी ये प्रॉब्लम आई थी मेरी स्टोरी में, अगर मैं मुझे सुनाई नहीं देता था या किसी को भी सुनाई नहीं देता था सामने वाले बंदे को, स्टोरी में लगाया हुआ है म्यूज़िक। अगर आपको साउंड प्रॉब्लम आ चुकी है तो आपको क्या करना है डिटेल में बताऊंगा। इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसके लिए एक छोटा सा काम करना है। सबसे पहले तो इंस्टाग्राम है, उस पर लॉन्ग प्रेस करना है। देन उसके बाद ऐप इन्फो दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है। ऐप इन्फो पर आने के बाद आपको सबसे पहले इसका क्लियर कैच करना है। अगर आप क्लियर कैच करके प्रॉब्लम सॉल्व हुई तो ठीक है। उसके बाद आपको क्लियर डाटा करना है। क्लियर डाटा करने से पहले एक बात का ध्यान रखिए, अगर आपने अपने इंस्टाग्राम में कोई ड्राफ्ट वगैरह सेव करके रखे हैं वीडियोस वगैरह, तो अब ड्राफ्ट में तो आपकी सारी ड्राफ्ट में जो भी डाटा होगा वो डिलीट हो जाएगा गाइस। ठीक है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तभी आप जो है क्लियर डाटा करिए, अगर आप नहीं चाहते कि आपका डिलीट हो जाए। डिलीट हो जाएगा, इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सेकंड स्टेप, प्ले स्टोर में आइएगा, इंस्टाग्राम सर्च करिएगा। इंस्टाग्राम कर लेते हैं सर्च। अब यहाँ पर इंस्टाग्राम को करना है अपडेट। अपडेट करने के बाद सेकंड स्टेप है, उसके बाद आपको यहाँ पर जो है ज्वाइन करना होगा बेटा वर्जन। आपको ज्वाइन करने के लिए बोलेगा, नीचे यहाँ पर ज्वाइन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप ज्वाइन कर लीजिएगा। ज्वाइन जैसे ही आप कर लेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, या अपडेट कर लेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये सब करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो बैक आइएगा। एक फाइनल स्टेप, इंस्टाग्राम पर आइएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा टाइम लगेगा। यहाँ पर अभी अपडेट किया है तो यहाँ प्रोसेस में चल रहा है, इसलिए थोड़ा लेट हो रहा है ये ओपन होने में। कोई बात नहीं, फिर से ओपन करेंगे, अपडेट हो जाएगा। देख सकते हैं ये अभी अपडेट हो रहा है, देख सकते हैं यहाँ से थोड़ा सा टाइम लगेगा। देख सकते हैं गाइस अपडेट हो चुका है। इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद अपने लोगो पर क्लिक करिए, ऊपर 3 लाइंस पर क्लिक करिए। उसके बाद सेटिंग पर क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पर हेल्प पर क्लिक करिए। देन उसके बाद रिपोर्ट ए प्रॉब्लम। फिर यहाँ पर रिपोर्ट ए प्रॉब्लम पर क्लिक करने के बाद आपको रिपोर्ट प्रॉब्लम विदाउट शेकिंग है यहाँ पर ऑप्शन, या फिर आप डायरेक्टली ओके पर क्लिक कर दीजिए। फिर से आप क्लिक करिए रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, और रिपोर्ट प्रॉब्लम फिर से क्लिक कर देना है। यहाँ से बैक आ गया है, फिर से ओपन करेंगे। सो गाइस आपको एक बात का ध्यान रखना है, यहाँ पर आपको शेक फ़ोन टू रिपोर्ट ए प्रॉब्लम है, इसको पहले बंद करिए। देन उसके बाद रिपोर्ट ए प्रॉब्लम आ गया, इस पर क्लिक करिए। अब डायरेक्टली उसी पेज पर आ जाएंगे आप जो चाहिए था हमें। देख सकते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर आपको क्या लिखना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको लिखना है, हेलो इंस्टाग्राम टीम, माई इंस्टाग्राम स्टोरी साउंड इज़ नॉट वर्किंग एंड दिस प्रॉब्लम फेस एवरी यूजर्स ऑन इंस्टाग्राम, सो प्लीज़ फिक्स दिस प्रॉब्लम एज सुन एज पॉसिबल, थैंक्स इंस्टाग्राम। अगर आपने ये सब लिख दिया और इसको करना है आपको नेक्स्ट। जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपकी रिपोर्ट सबमिट हो जाएगी। 24 घंटे के अंदर या 48 घंटे के अंदर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी जाएगी। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं कोई और वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय, टेक केयर, लव यू ऑल।